नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है ज्ञान सागर राजेश यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज फिर एक नए वीडियो में आप लोग का मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं ग्रिलिंगटस सिरप के बारे में। जैसा कि आपको थंबनेल देखकर आपको पता चल ही गया होगा। दोस्तों, जानेंगे इसके एमआरपी के बारे में, कंपोजिशन के बारे में, साथ जानेंगे किस कंपनी द्वारा बनाया गया है तथा इसके सेफ्टी एडवाइज, डोजेज, साइड इफेक्ट, इस सभी के बारे में जानेंगे। साथ में ये भी जानेंगे दोस्तों को किन दवाओं के साथ इनको लेने से ज़्यादा साइड इफेक्ट होता है, ज़्यादा गंभीर दुष्प्रभाव आपको देखने को मिलता है। इसीलिए अगर इस वीडियो में आए हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और दबा दीजिए बेल आइकन को, ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, बात करते हैं इसके एमआरपी के बारे में। दोस्तों, इसका एमआरपी 115 रुपये है और एसटीपी फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा ये बनाया जाता है। दोस्तों, कंपोजिशन में मिले हुए हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्फन, आपको हाइड्रोब्रोमाइड आपको मिले हुए हैं 5.0 mg, और आपको मिले हुए हैं क्लोरफेनेरेमाइन मालेट आईपी आपको मिले हुए हैं 2.5 mg, और गुइफेनेसिल आईपी आपको मिले हुए हैं 50 mg, और इसमें अमोनियम क्लोराइड आपको आईपी मिले हुए हैं आपको 60 mg। इसके यूजेस की बात करते हैं। दोस्तों, ग्रिलिंगटस सिरप का मुख्यतः यूज आपको खांसी, परागज ज्वर तथा मेटाबॉलिक सिंड्रोम जैसे बीमारियों में यूज किया जाता है। लेकिन मैं आपको बता दूं, ग्रिलिंगटस सिरप एक एंटी एलर्जिक नॉन नॉर्गेटिक्स सिरप्स है। यानी ऐसा आप समझ सकते हैं कि एलर्जी से होने वाले जितने भी डिजीज है उन सभी पर ग्रिलिंगटस का प्रभाव पड़ता है। यानी ग्रिलिंगटस सिरप एलर्जी से होने वाले सभी परेशानियों में आपको मदद करता है और इन्हें लेने से आपके सभी चीज़ ठीक हो जाते हैं। जैसे आपको खांसी हो गया हो, सांस की समस्या हो गया हो, ब्रोंकाइटिस हो गया हो, सर्दी जुकाम हो गया हो, नाक बहता हो, आँखों से पानी आता हो, खुजली की समस्या हो। जी हाँ दोस्तों, खुजली की समस्या भी इस ग्रिलिंगटस सिरप में आपको मदद करती है। जिन लोगों को खुजली की समस्या रहती है, ग्रिलिंगटस सिरप आप अगर खांसी के दौरान पीते हैं तो उसमें भी आपको राहत देखने को मिलती है। इसके अलावा धूल से एलर्जी, यानी किसी प्रकार की एलर्जी की समस्या हो, जैसे कफ हो गया है, फ्लू हो गया है, पित्ती हो गया है, तो इन सभी परेशानियों में ग्रिलिंगटस सिरप आपको काम करेगी। दोस्तों, इस सिरप के कवर पर साफ शब्दों में लिखा गया है कि ऑल टाइप कफ, कॉमन कोल्ड और ब्रोंकाइटिस, मतलब कि किसी प्रकार के खांसी की कोई भी टाइप्स हो, उन सभी में ग्रिलिंगटस सिरप आपको अच्छे से वर्क करती है और बहुत फायदा देता है। यानी आपको किसी प्रकार की खांसी हो तो आप ग्रिलिंगटस सिरप बेझिझक लेकर उसका यूज कर सकते हैं, आपको खांसी ठीक हो जाएगी। कॉमन कोल्ड यानी सर्दी, सामान्य सर्दी, नाक बहना, छींकाना, ऐसी चीज़ों में भी ग्रिलिंगटस सिरप आप यूज कर सकते हैं। ब्रोंकाइटिस की समस्या हो तो उसमें भी कफ सिरप काम करता है। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की। दोस्तों, ग्रिलिंगटस सिरप का अभी तक कोई भी गंभीर साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। ऐसा मेरे नज़र में अभी तक किसी को भी सामान्य साइड इफेक्ट भी नहीं देखने को मिलते हैं। लेकिन यदि आपको मितली आना, चक्कर आना, उल्टी होना, लाल चकत्ते होना, पेट दर्द होना, मुंह सूखना, नींद नहीं आना, कब्ज की समस्या रहना, अगर ये समस्याएं आपको ग्रिलिंगटस कफ सिरप पीने के दौरान होती है और लंबे समय तक रहती है, तो आप कफ सिरप बंद करें और चिकित्सक से परामर्श लें। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं, जैसा कि मैंने बताया कि कौन दवा के साथ नहीं पीना चाहिए जिससे आपको गंभीर साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों, कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं
जिनके साथ यदि आप ग्रिलिंटस कफ सिरप का सेवन करते हैं तो आपको गंभीर साइड इफेक्ट हो सकते हैं। इसीलिए ये कफ सिरप पीने के दौरान ये कोई भी दवा आप नहीं लेंगे, यानी एक साथ इन्हें नहीं लेना है। सेलिजिलिन टैबलेट आता है, उस टैबलेट के साथ इसका यूज नहीं करेंगे। रासाजिलिन टैबलेट आता है, उस टैबलेट के साथ ग्रिलिंटस सिरप का यूज नहीं करेंगे। इसके बाद डुलोक्लेटिन टैबलेट आता है, उसका यूज नहीं करेंगे। ओंडेस्टेरोन टैबलेट आता है, उसके साथ इसका सेवन नहीं करेंगे। एसिस्टालोप्रम के साथ इसका यूज नहीं करेंगे। और पैलोनोस्टेरोन दवा के साथ ग्रिलिंटस सिरप का यूज आप कभी नहीं करेंगे। यदि आप इन किसी भी दवाइयों के साथ यदि आप ग्रिलिंटस सिरप का यूज करते हैं तो आपको गंभीर साइड इफेक्ट हो सकते हैं। अगर भूल से भी इस चीज़ों का आप सेवन कर लेते हैं, अगर गंभीर साइड इफेक्ट होते हैं तो तुरंत आपको नज़दीकी चिकित्सक से परामर्श लेनी चाहिए। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके सेफ्टी एडवाइस के बारे में, यानी प्रिकॉशन के बारे में, यानी आप इसे समझ सकते हैं सावधानियां या आपको सुरक्षा सलाह के बारे में, आप कुछ भी समझ सकते हैं। तो दोस्तों, ग्रिलिंटस कफ सिरप पीने से पहले आपको कुछ सावधानियां के बारे में जानना जरूरी होता है, इसीलिए ये पार्ट आपको देखना बहुत इम्पोर्टेंट है। तो इस चीज़ को आप गौर से ध्यान से सुनिएगा और याद रखने की चीज़ है। दोस्तों, जिन लोगों को गुर्दे की बीमारी हो वे लोग ये कफ सिरप पीने से पहले चिकित्सक से परामर्श लें। गर्भवती महिलाओं को ग्रिलिंटस सिरप देने से पहले उन्हें डॉक्टर को ये चीज़ की जानकारी देनी चाहिए। दमा की बीमारी जिन व्यक्ति को हो, ज़्यादा दमा की बीमारी हो, सांस लेने की समस्या हो, तो उन्हें भी ग्रिलिंटस सिरप प्लेन की मैं बात कर रहा हूँ, वो नहीं देनी चाहिए। जिन्हें सांस की समस्या होती है, दमा की बीमारी होती है, उनके लिए ग्रिलिंटस एलएस और बीएम आती है। इसके बाद हृदय की समस्या होने पर, जिन्हें धूम्रपान की आदि हो, जिन्हें धूम्रपान का लत लगा हुआ हो, उन्हें लीवर की बीमारी वाले लोग और जो व्यक्ति ज़्यादा डिप्रेशन में रहते हैं, उन व्यक्ति को ग्रिलिंटस सिरप नहीं देना है बिना चिकित्सक के सलाह के बाद। ये आपको प्रिकॉशन में ध्यान रखना है, सावधानियां में ध्यान रखना है। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके डोजेस के बारे में। दोस्तों, इसके कवर पर साफ शब्दों में लिखा हुआ है एडल्ट के लिए 5 ml यानी 1 टीस्पून 5 ml 3 से 4 टाइम दिन में दिया जा सकता है। लेकिन दोस्तों, आपके कंडीशन के हिसाब से डॉक्टर्स आपके डोजों को निर्धारित करते हैं। वैसे जनरली 10 ml सुबह शाम या 3 टाइम देने की सलाह दी जाती है, पेशेंट के अलग अलग कंडीशन के हिसाब से। दोस्तों, ये थे ग्रिलिंटस सिरप के संपूर्ण जानकारियाँ। दोस्तों, अगर ये जानकारी अच्छी लगे, अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और दबा दीजिए बेल आइकन को। वीडियो को कर दीजिए लाइक और कर दीजिए शेयर। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।